ये जी हम वॉशरूम की सीवरेज की है। ये हमारा जो है ना एक 45 प्लग की हमारी गटर की लाइन, सीधा ये हमारा बोर्ड 3x4 के एल्बो लग के खड़ा हो गया। और ये दूसरा जो है हमारा ट्रैक पाइप आ रहा था बाहर से, उधर से हमने इसका मल्टी फ्लो ट्रैप लगाया है। और इधर हमारा क्रॉस आके इधर हमारा उसका पॉइंट आना था टब का, बाथ टब का, वो हमने पॉइंट दिया है। दूसरा ये हमने 45 लगा के लेके गए, तो इसका पाइप जो दिया है हमने 20 का पॉइंट, और वो आगे हमारा 40 पॉइंट है।